तो ये है सबवे, जहाँ पहली बार कोई जाके ऑर्डर करता है तो उसकी हालत खराब हो जाती है। और आज मैं भी इसमें पहली बार जाने वाला हूँ। लिटरली यूट्यूब पे तो इसके ट्यूटोरियल्स भी है। तो सोचो सबवे में पहली बार ऑर्डर करना कितना डिफिकल्ट होगा। बट मैं तो प्रो, क्योंकि मेरे पास एक मास्टर प्लान है। देखो प्लान बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले मैं जोमेटो से आराम से जो मुझे ऑर्डर करना है उसको मैं पूरी डिटेल में याद करता हूँ, और अब नेक्स्ट स्टेप रियल में देखूंगा कि लोग किस तरह ऑर्डर करते हैं। बट यहाँ पे तो कोई भी नहीं था। अब एक ही रास्ता बचा है, डायरेक्टली ऑर्डर करना। एक आलू पैटी सर, मल्टी के ऑल वेजीज ऑल, बीबीक्यू, स्वीट ऑनियन, साउथ वेस्ट। बस ये तो इजी था, मैं तो प्रो हूँ यार।